दोस्तों तुहाडा पंजाबी रसोई ਅਤੇ देसी नुस्खे ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। दोस्तों ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹੀ ਹੋ ਕਿ ਅਸੀਂ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਨਵੇਂ ਤੋਂ ਨਵੇਂ ਪਕਵਾਨ ਅਤੇ ਦੇਸੀ ਨੁਸਖੇ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਸਾਡੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਵੀਡੀਓ ਵਿੱਚ ਉਹ ਖਾਣੇ ਅਤੇ ਦੇਸੀ ਨੁਸਖੇ ਦੱਸੇ ਜਾਂਦੇ ਹਨ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਘਰ ਵਿੱਚ ਹੀ ਬਹੁਤ ਆਸਾਨੀ ਨਾਲ ਤਿਆਰ ਕਰ ਸਕੋ। ਇਸ ਲਈ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਰੀਆਂ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਦੇਖੋ ਅਤੇ शेयर करो तो अपने सुझाव कमेंट करके जरूर दस्या करो। ਅਸੀਂ उम्मीद करते हाँ कि तुसी साडा पूरा सहयोग दिओगे तां जो असी हर रोज़ नवे तो नवी रेसिपी ਅਤੇ नुस्खे लैके आउंदे रहिए। अज तुहाडे लई खांसी दे पक्के इलाज लई बहुत ही आसानी तरीके नाल देसी नुस्खा लैके आए हाँ। इस लई सब तो पहला सानू चाहिदा है बादाम, छोटी इलायची, काली मिर्च, मिश्री। असी ये सारिया चीज़ां इक्को दी मात्रा विच लै सकते हैं। हुण असी इन्हां चारां चीज़ां नूं कुट सकते हैं जां असी ग्राइंड कर सकते हैं। हुण असी मिश्री पाउंदे हां, काली मिर्च, हुण असी मिश्री कुट ली आ। असी इन्ना कि इहनूं बरीक कर लेना है। हुण असी इसनूं अलग भांडे विच कढ लवांगे। इसलिए हुण असी इलायचियां पावांगे। हुण असी सारियां चीज़ां नूं अलग अलग कुट के अलग अलग भांडे विच कढ लवांगे तां जो असी आसानी नाल कुट सकीए। हुण असी सारियां चीज़ां नूं कुट लिया। हुण असी इकट्ठा करके इस सारियां चीज़ां नूं मिक्स कर लांगे। हुण असी चंगी तरह सारियां चीज़ां मिक्स कर लवांगे। हुण असी इसनूं खाली बर्तन दे विच पावांगे ढक्कन वाले नाल तां जो हवा ना लगे। हुण ये चंगी तरह मिक्स हो गया है। हुण असी इन्ना क लै सकदे हां चाह या दुध दे नाल तां जो साडे गला अते खांसी नूं राहत मिल सके। हुण असी इन्ना क लै सकदे हां सुबह शाम चाह या दुध दे नाल। असी पानी नहीं पीना तां जो खांसी अते गला चंगी तरह हट सके। असी ये सीधा लंघा के नहीं खाना, असी चट के खाना तां जो जिहड़ा असर आ सारा देसी नुस्खे दा वो चंगी तरह हो कर सके।